जब अहंकार आंखें बंद कर दे तो भक्ति अपमानित होती है। दक्ष ने यज्ञ रचा पर शिव को नहीं बुलाया और सती माता को जलाया। पिताश्री, आपने सबको बुलाया, मेरे स्वामी को क्यों नहीं? उस औघड़ को जो भस्म लगाता है, शवों पर नाचता है। आपने शिव का नहीं, मेरी आत्मा का अपमान किया है। अब यह शरीर आपकी बेटी का नहीं रहा। सती यज्ञ अग्नि में कूद जाती है। वह लौ में समा गईं, पर प्रेम की ज्वाला शून्य को भी जगा देती है। जैसे ही समाचार कैलाश पहुंचा, वहां की निःशब्दता गरज में बदल गई। स्वामी, सती चली गई। शिव की आंखें खुलती हैं, वज्र गरजता है, जटाओं से वीरभद्र प्रकट होते हैं। वीरभद्र, जाओ यज्ञ को भस्म कर दो, दक्ष को उसका दर्प याद दिलाओ। युद्ध, तांडव, यज्ञ का विध्वंस, दक्ष का सिर कटता है। तांडव के बाद शून्य, तांडव के बाद शून्य। शिव शांत हो गए। सती के बिना वो समाधि में लीन हो गए। वो जल उठे थे, अब वो जड़ हो गए। पर ब्रह्मांड जानता था शक्ति लौटेगी। वो जल उठे थे, अब वो जड़ हो गए। पर ब्रह्मांड जानता था शक्ति लौटेगी। हिमालय की रानी मेनावती ने एक पुत्री को जन्म दिया, नाम रखा पार्वती। मातेश्वरी लौट आई है, पर स्मृति अभी अधूरी है। हिमालय की रानी मेनावती ने एक पुत्री को जन्म दिया, नाम रखा पार्वती। वो बड़ी हुई, पर मन शिव में ही लीन रहा। तन को तपाया, हिम की गोद में बैठ तप किया। मेरे स्वप्नों में वही योगी आते हैं, मुझे झात नहीं क्यों, पर मन उन्हीं में रमता है। मातेश्वरी लौट आई है, पर स्मृति अभी अधूरी है। और उधर कैलाश पर सदियों की समाधि में बैठे शिव आज पहली बार होठों पर मुस्कान आई। उन्होंने जान लिया उनकी अर्धांगिनी लौट आई है। अब पुनः सृष्टि जागेगी, शिव फिर नृत्य करेंगे। वो बड़ी हुई, पर मन शिव में ही लीन रहा। तन को तपाया, हिम की गोद में बैठ तप किया। मेरे स्वप्नों में वही योगी आते हैं, मुझे झात नहीं क्यों, पर मन उन्हीं में रमता है। और उधर कैलाश पर सदियों की समाधि में बैठे शिव आज पहली बार होठों पर मुस्कान आई। उन्होंने जान लिया उनकी अर्धांगिनी लौट आई है। अब पुनः सृष्टि जागेगी, शिव फिर नृत्य करेंगे। यही शक्ति की लीला है। वो स्वयं को मिटाकर स्वयं को फिर से जन्म देती है। शिव और शक्ति कभी अलग नहीं, केवल दृष्टि का फेर है। यही शक्ति की लीला है। वो स्वयं को मिटाकर स्वयं को फिर से जन्म देती है। शिव और शक्ति कभी अलग नहीं, केवल दृष्टि का फेर है। दीपक मंद होता है, संगीत के साथ मंच अंधकारमय हो जाता है।